हे गाइस वेलकम बैक टू माय ब्रदर न्यू ब्लॉग। एंड गाइस देखो हम ना ट्रेन के अंदर थे, मतलब ट्रेन की पटरी पे आए और ट्रेन ने हमें टक्कर ठोक दी। हम यूं करके जमीन के अंदर आ गए। देखो अब देख सकते हैं कि ये क्या हो रहा है। अब देखते हैं क्या होने वाला है। ये गाइस अभी मैं गिरे जा रहा हूँ अभी तक पानी तक पहुँचा नहीं हूँ, शायद तक कभी नहीं पहुँचूंगा। आप तो गाइस नीचे हाँ तो जाए गाइस, ये रियल चीज़ है कि अपन ट्रेन के नीचे आ जाते हैं तो अपन इस जगह पहुँच जाते हैं और कभी नीचे गिरते नहीं हैं। थैंक यू। एंड गाइस आप तो मेरे को जानते होंगे, मेरा नाम निधि है एंड मेरा यूट्यूब चैनल है मिस क्यूटी गर्ल। जानते होंगे आपको मेरे को और मेरे चैनल गुड बाय। और इसके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को लाइक भी करना मत भूलना। गुड बाय।